हेलो फ्रेंड्स, आज हम आपको आयुर्वेदिक एक्यूप्रेशर के माध्यम से कुछ खांसी के पॉइंट आपको बताने जा रहे हैं। जो खांसी के साथ बलगम आता है या कफ आता है, जिसको हम कहते हैं कफिंग विद म्यूकस। तो इस तरीके से हम उसके लिए अब पहले हम जान लेते हैं कि हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत होती है। तो देखिए, एक तो हमें डॉक्टर टेप की ज़रूरत होगी सिंपली, और दूसरा हमको एक इस टेप को काटने के लिए भी हमको एक कटर की ज़रूरत होगी। कटर नहीं है तो आप कैंची से काट लीजिए, अगर कैंची भी नहीं है तो हाथ से तोड़ लीजिए। ठीक है दोस्तों। तो इसमें दोस्तों और साथ में आपको मेथी के दाने चाहिए। जैसे ऐसे हमने टेप कट करके ऐसी पट्टियों पे मेथी के दाने चिपका दिए हैं। और अब इन सब के लिए हमको ज़रूरत होती है कि वो पॉइंट्स हमारे कहाँ पर हैं। तो हमें पॉइंट्स चाहिए। तो हमारा जो ये हमारा राइट हैंड है, राइट हैंड का स्मॉल फिंगर, राइट हैंड का स्मॉल फिंगर फ्रंट में आप देखिएगा, आपको 3 पॉइंट आपको शो हो रहे हैं। दिख रहे हैं आपको 3 पॉइंट। और अब आपको मैं 3 पॉइंट पीछे की तरफ भी शो करेंगे। एक बिल्कुल टिप पे है, नाखून से जस्ट ऊपर, और एक ये हो गया और एक इधर हो गया। तो इस तरीके से ये हमारे पास ये 6 पॉइंट है। किसी किसी को खांसी इतना तेज होता है कि पूरा हिल जाता है व्यक्ति। अब इसमें क्या करना है, देखिए मैं आपको कुछ हब्स के बारे में बताऊंगा आज। ये मेरे पॉइंट बता दिए, पॉइंट की लोकेशन जिसको भी देखना है देखते रहिए और समझते रहिए। और अब मैं आपको बताने जा रहा था कि कुछ हब्स है कि हम अपनी खांसी को कैसे कंट्रोल करेंगे। इन पॉइंटों के साथ भी हमको हब्स की ज़रूरत पड़ती है। तो देखिए दोस्तों, हमारे पास बिल्कुल प्राकृतिक तरीका बता रहे हैं। हल्दी ले लीजिएगा, 1 कप पानी बढ़िया से गर्म कीजिएगा, उसमें हल्दी डालिएगा। और जब आप उसमें हल्दी डाल देते हैं तो उस पर आपको 1 चुटकी काली मिर्च डाल दी और सिप करके हमने पीना है। तो इस तरीके से हम अपनी खांसी को प्रॉपर ठीक कर सकते हैं। तो अब मैं चलिए आपको बता देता हूँ कि ये पॉइंट पे हमको ये मेथी के जो पट्टियाँ हमने बनाई थी ये हमने कैसे लगानी है। तो फर्स्ट क्या है कि जो भी आपको पॉइंट हमने लगाए थे, मैं एक पॉइंट पे लगा के दिखाऊंगा। उसके बाद आपने ही लगाना है, मैंने नहीं लगाना है। अब ये देखिए, मैंने एक पॉइंट पे लगाया है, मैं इसको प्रेशर देता रहूँगा। जब तक ये मेरे हाथ में लगाया ना, मैं इसको प्रेशर देता रहूँगा। और मैं इसको प्रेशर देते देते अपनी खांसी को ठीक करूँगा। इसको और यहाँ सब जगह हम मेथी के दाने डाल देंगे। और जिन लोगों के पास मैग्नेट है वो मैग्नेट का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, जिनको बॉयल मैग्नेट कहते हैं। अगर किसी व्यक्ति के पास हैं तो बॉयल मैग्नेट भी लगा सकते हैं। और उसके लिए मैं आपको जो हमारे ये जो आगे के पॉइंट है ना, 0 हो गया, 2 पॉइंट है, ये 1 और 2, इनमें तो हमको मैग्नेट को टोल करना है। और जो लास्ट पीछे पॉइंट दिया है ये बैक साइड पे, इसको भी टोल करना है, बाकी को सीडेड कर देंगे। इस पॉइंट को कहते हैं 0, 3, 6, 4, 5, 9 सीडेड। ठीक है, राइट स्मॉल फिंगर पे। तो दोस्तों, आप इस तरीके से आप अपने जो कफ के साथ, बलगम के साथ खांसी हमको आती है और उसमें इंसान को परेशानी होती है, उसका ट्रीटमेंट आप घर बैठे करिए। तो थैंक यू दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट टाइम।